خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. ترجمة. पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मर्दूद से। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। वो रहमान ही है जिसने कुरान की तालीम दी, उसी ने इंसान को पैदा किया, उसी ने उसको बात करने का वाज़ह तरीका भी सिखाया। सूरज और चांद एक हिसाब में चल रहे हैं और झाड़ और दरख्त सब उसके आगे सजदा करते हैं और आसमान को उसी ने बुलंद किया और उसी ने तराजू कायम की है कि तुम तौलने में जुल्म न करो और इंसाफ के साथ वजन को ठीक ठीक रखो और तौल में कमी न करो। और जमीन को उसी ने सारी मखलूकात के लिए बनाया और उसी में मेवे और खजूर के गाभों वाले दरख्त भी हैं और भूसे वाला गल्ला और खुशबूदार फूल भी। ए इंसानों और जिन्नात, अब बताओ कि तुम दोनों अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू हफीजुर रहमान फॉर क्रिएटिंग अ हेवनली एटमॉस्फेयर हियर इन दिस इवेंट। आई फील एक्सट्रीमली प्रिविलेज्ड एंड ऑनर्ड टू वेलकम यू ऑल होल हार्टेडली टू द इंटर हाउस सोलो सॉन्ग कॉम्पिटिशन विच इज बींग ऑर्गेनाइज बाय आजाद हाउस एंड नेहरू हाउस एज अ पार्ट ऑफ एनएसएस कैंप। We have gathered here to be a part of the NSS camp which is held every year for the students of Department of Teacher Training and Non-Formal Education with a special appeal to the youth as it provides unique opportunities to the students for group working, collective experience, collective sharing and motivate young minds to showcase their hidden talents as well as their skills. I, Sabah Haroon, representative of Nehru House, will be your host today for the next couple of hours along with my fellow host, Alshifa Khan. Keeping the time constraints in my mind, I invite Ms. Ria for welcoming our respected judges, teachers, and our attentive and genial audience. Over to Ria. Please come. Good afternoon, everyone. I, Ria Fotedar from B at First Year, welcome you all to day two of NSS and CCA workshop 2022. The program schedule for today is Inter-House Solo Singing Competition organized by Nehru and Azad House under the guidance of their house advisors, Dr. Mohammad Uwais Siddiqui, Dr. Savitri Singh, Dr. Iram Khan, Dr. R. Jamuna and Ms. Nazneen Fatima. On behalf of all the everyone present, I cordially and respectfully welcome the judges for today's competition, Dr. Kanchan Bhardwaj, PGT in Jamia School, and Dr. Akansha Juneja, Associate Professor, Department of Pediatric and Preventive Dentistry, Jamia Millia Islamia. A very warm welcome to our head of the department, Professor Nahid Zahur Ma'am, our CCA coordinators, Dr. Tabassum Naqi and Dr. Raisa Khan, our NSS officers, Dr. Ruhi Fatima and Dr. Arif Mohammed,
the technical team consisting of Dr. Arif Mohammed, Dr. Mohammed Mamur Ali, Dr. M. Tanveer, and Dr. Aisha Mohammed. And I would like to extend a warm welcome to all our teachers, participants, and students for joining us on the WebEx platform. Now over to Sabha for the proceedings. Thank you so much, Riya, for such a heartening, welcoming speech. Proceeding ahead, and without forgetting the role of the two significant founders, whose names the houses have been established, Pandit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister, and Maulana Abul Kalam Azad, the first Education Minister, whose roles had been phenomenal in making India independent and enriching this country with the eminent and prestigious educational institutions like Jamia Millia Islamia, Maulana Azad National Urdu University, University of Delhi, and Jawaharlal Nehru University. Now, I request Nabiha to come and help us in remembering the role of Pandit Jawaharlal Nehru. Please, Nabiha. My name is Nabiha and I am from Nehru House. Today, I am going to tell you about Pandit Jawaharlal Nehru. Pandit Jawaharlal Nehru was our first Prime Minister. He was a man of extravagant vision and was also a great leader, politician, and a writer too. Moreover, he always worked 24/7, 365 days for the betterment of the country and its people. Most noteworthy, he gave the slogan of Aram Haram. And failure comes only when we forget our ideals, objectives, and principles. He was a man of peace and accord. But when he came to know how Britishers were treating Indians like a slave, he decided to join the freedom movement and took hands with Mahatma Gandhi, the father of our nation, to participate in non-cooperation movement, which was started by Mahatma Gandhi. During the freedom struggle, he faced many obstacles, such as going to jail many times for protesting against the Britishers. But this didn't affect his spirit to fight for the country. And in the end, he and other leaders fought a great fight, which resulted in the independence of the country on 15th August 1947. This was the reason that because of his efforts, Pandit Nehru was elected as the first Prime Minister of India. Thank you, everyone. This is my speech. Thanks a lot, Nabiha, for an extremely insightful speech on the contributions of Pandit Jawaharlal Nehru. Moving ahead, I request Nadeem to help us in recalling the role of great personality called Maulana Abul Kalam Azad. Assalamu alaikum. Aaj main aap rubru us azim hasti ke bare mein arz karna chahta hu jisko duniya Maulana Abul Kalam Azad ke naam se janti hai. مولانا ابوالکلام آزاد کی پیدائش 11 نومبر 1888 مکہ مکرمہ جیسی مقدس سرزمی پر ہوئی. مولانا آزاد نے ابتدائی دور سے اردو شاعری میں طبع آزمائی کی, ساتھ ہی ساتھ صحافت کے میدان میں بھی قدم رکھا. مولانا آزاد نے ابتدائی دور سے ہی اردو شعر و شاعری میں طبع آزمائی کے ساتھ ساتھ صحافت کے میدان میں بھی قدم رکھا. مولانا آزاد کی کچھ سنہری باتیں میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. کوٹ, ہلو, پلیز کنٹینیو. سر آواز آ رہی ہے؟ سر جی جی آ رہی ہے, آواز آ رہی ہے. جی سر, مولانا آزاد کی کچھ سنہری باتیں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. کوٹ, ہمیں ایک لمحے کے لیے بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ ہر شخص کے لیے بنیادی تعلیم حاصل کرنا اس کا پیدائشی حق ہے. انکوٹ,
इसके अलावा दीगर जगह पे मौलाना आजाद ने कहा कि उसके कि वो समाज में वो तालीम जो दिल से दी जाती है वो समाज में इनकलाब ला सकती है। जबान से दी गई तालीम की अपनी अहमियत है, अच्छे आमाल ता हयात बेहतरी पैदा कर सकते हैं, अनकोट। हजरत मौलाना आजाद एक ऐसे मुदब्बिर, मुफक्किर और बासलाहियत इंसान थे जिनको आने वाली नस्लें हमेशा याद रखेंगी। शुक्रिया। Thank you so much, Nadeem. Now I request Alshifa Khan to come and address the audience. हमारे बज़ में मेहमान ख़ुसूसी कोई और नहीं, हमारी आपकी प्रोफेसर नाहिद ज़हूर साहिबा हैं। इनकी मौजूदगी ने इस बज़ में चार चांद लगा दिए हैं। मैं आपका इस्तकबाल इस शेर से करती हूँ। निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जान परसोज, निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जान परसोज, यही है रखते सफर में कारवां के लिए। मौजूद सामनीन, मेरे जिम्मे ये खुशनगवार जिम्मेदारी आयद की गई है कि मैं आज के इस मुकाबले के जज साहिबान का इस्तकबाल करूं। आज हमारे दरमियान डॉक्टर कंचन भरद्वाज मौजूद हैं। उन्होंने जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से एमए, एमफिल और पीएचडी की है। उन्होंने स्त्री भाषा पर शोध किया है और वर्तमान में जामे मिल्ला इस्लामिया नई दिल्ली में अध्यापरत हैं। उनकी पत्रिकाओं में लेख और कविताएं प्रकाशित हैं। उन्हें 2008 में दिल्ली हिंदी अकादमी द्वारा शिक्षक सम्मानित किया गया है और उन्होंने नाटक पाषाणी में अहिल्या की भूमिका निभाई है। जैसे कि यूरोप के कई दूसरे देशों हंगरी, बोस्निया, पोलैंड में झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की भूमिका से सुभद्रा कुमारी चौहान की कविता प्रशांत की है। उन्हें संगीत में विशेष रुचि है और वह तबला भी बजाती हैं। हमारी आज की दूसरी मेहमान है डॉक्टर आकांक्षा जुनेजा, बीडीएस, एमडीएस, एमए साइकोलॉजी, एसोसिएट प्रोफेसर, डिपार्टमेंट ऑफ पीडियाट्रिक एंड प्रिवेंटिव डेंटिस्ट्री, फैकल्टी ऑफ डेंटिस्ट्री, जामिया मिल्ल इस्लामिया, न्यू दिल्ली। डॉक्टर आकांक्षा जुनेजा करेंटली वर्किंग एज अ एसोसिएट प्रोफेसर इन अ डेंटल कॉलेज ऑफ जामिया मिल्ल इस्लामिया, इज अ स्पेशलिस्ट फॉर डेंटल प्रॉब्लम्स ऑफ चिल्ड्रन, हैज एडरेंट लव ऑफ म्यूजिक and theater and has remained as an active member of the music and drama club at her school and college. She has been associated with Jamia Cultural Committee for past 7 to 8 years as So Convener Music Club. Salaam. What a comprehensive introduction given by the Alshifa. Commencing the competition, I would like to quickly read out the rules and the regulations for the competition for which we have all assembled here. So the rules and regulations are as follows. First rule states that there will be two entries, one for Ghazal and other for Lokgeet. And for Lokgeet, any regional language which is known by maximum people will be accepted. The second rule states that there will be one standby student from each house in respective mediums just in case network error arises. The third rule states the time allotted for each performance is 4 to 5 minutes. While performing, after 4 minutes, a buzzer alarm will alarm the participant to complete the song within next 1 minute. The next rule we have is that the participants will not allowed to refer to the lyrics while singing. The next rule we have in row is that there is a dress code for Lokgeet, which can vary according to the content of performance. The sixth rule states that the choice of Ghazal and Lokgeet must not hurt any specific community or caste or gender, and no derogatory language will be accepted. And then we have the next rule, that is at the time of performance, the participants have to make sure that their mic and camera remain on. Last but not the least, that the decision
of judges will be final and binding. It is important to note here that failure in adherence of any rule will lead to disqualification of the concerned participant. Now, I would read out the criteria of judgment. The criteria of judgment is as follows. It depends on the various factors. First, the choice of song. Second, it depends on the performer's voice, rhythm, rendition, ability to convey your emotions and your appeal to the audience. The next bit is the texture. The fourth criteria is the dress code. The next we have is the expressions, and the last is the time limit. These all the parameters will decide your performance and will be judged. The all criteria carry the 60 marks. Now we are all set to officially commence this competition. But before I call out each participant, I would like to present a brief note on the folk song. Music has always been an important aspect in the lives of the Indian people. India's rich cultural diversity has greatly contributed to various forms of folk music. Almost every region in India has its own folk music, which reflects the way of life. From the Peppy Bhangra of Punjab to Garba of Gujarat to Bhav Geeta of Karnataka. The tradition of folk music in India is indeed great. Even though folk music has lost its popularity due to the advent of contemporary music like pop and rap, but no traditional festival or celebration is complete without the folk music. Thus, we all have assembled here to enhance and celebrate the variety of our culture, which is manifested in our folk songs. With this brief note, I would like to invite our first participant from the Ajmal House for Lok Geet, Mr. Abhiram M. Please, Mr. Abhiram. Am I audible? Am I audible? Yes, now? You are audible. Yes, you are audible. Namaskaram. Good morning. I'm Abhiram, representing Ajmal House, and I'm going to sing. Don't tell me. Please continue, Abhiram. Today I'm going to sing a Lok Geet, which is based on the harvest festival of Kerala, which is Onam. And the song is all about the different, we have a practice of, making floral patterns, making, different patterns with different kinds of flowers in our front yard during the festival of Onam. And the song is all about the different kinds of flowers being used. And, so mic is muted. Abhiram, please check your mic. Holi puve, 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 holi puve, puve, holi puve, holi puve, holi puve, puve, holi puve, holi puve, holi puve, puve, holi puve. Pue, poli pue, pue, poli pue, pue, poli pue, poli pue, poli pue, pue, poli pue, poli pue.
തരുമോന തുമ്പപ്പൂ പകരം തരാൽവാരിയാൽ പിണങ്ങുമോ നീ അത് നിന്റെ ചുടി തിരിഞ്ഞതല്ലേ ഒരു നുള്ളു കാക്കപ്പൂ കടം തരുമോ ഒരു കൂനത്തുമ്പൂ പകരം തരാകരത്താൽവാരിയാൽ പിണങ്ങി അത് നിന്റെ ചുടികളിൽ തിരിഞ്ഞതല്ലേ അരളി പൂക്കുടകൾ തന്നണി നിരന്നു ഇരു ശംഖു പുഷ്പങ്ങൾ കണ്ടു നിന്നു അരളിപ്പൂക്കുടകൾ തന്നണി നിരന്നു ഇരു ശംഖു പുഷ്പങ്ങൾ കണ്ടു നിന്നു അരളിപ്പൂങ്ക മലമിഴികൾ അരളിപ്പൂങ്ക മലമിഴികൾ അഴകേ പൂക്കളം കാക്കപ്പൂ കടം തരുമോ ഒരു കൂനത്തുമ്പപ്പൂ പകരം തരാ അധരത്താൽ വാരിയാങ്ങുമോ അതിനൊലിപ്പൂവേ മലരോട് മല പിന്നും മണിയുഞ്ഞാലിൽ ഒരു വട്ടം ഞാൻ മലരോട് മല പിന്നും മണിയുഞ്ഞാലിൽ ഒരു വട്ടം ഞാൻ ഉയരത്തിൽ ഞാൻ കിണ്ടാട്ടമാടുമ്പോ ഉയരത്തിൽ കിണ്ടാട്ടമാടുമ്പോ അതരത്തെയോ ഹൃദയമിടി കാക്കപ്പൂ കടം തരുമോ ഒരു കൂനത്തുമ്പപ്പൂ പകരം തരാ അതരത്താൽ വായ പിണങ്ങുമോ നീ അത് നിന്റെ ചുടികൾ ഒലിപ്പൂവേ बहुत खूब अभिराम उर्दू गजल मुनासिब है कि पहले उन पर थोड़ी रोशनी डाली जाए गजल अरबी शायरी से गजल अरबी शायरी से शुरू होने वाली शौकिया नज्म है एक बावजूद मोहब्बत की खूबसूरती दोनों को शायराना इजहार समझा जा सकता है गजल एक मुख्तसर नज्म है जिसमें दो मसरे होते हैं जिसे बैत या शेर कहते हैं ज़्यादातर गज़ल में 7 से 12 बैत होते हैं इसी के साथ मैं बुलाना चाहूँगी अदनान अहमद को गज़ल के लिए पहले कंफर्म कर दीजिए मेरी वॉइस क्लियर है जी आ रही है जी क्लियर है वॉइस क्लियर है एकदम साफ है जी जी क्लियर है तो मैं अदनान अहमद फारूकी अजमल हाउस से आप सभी के सामने डॉक्टर अल्लामा इकबाल की गज़ल तुझे याद क्या नहीं है पेश करने जा रहा हूँ जो कि उनके गज़लों के मजमूए बाले जिब्रील से माखूज है
तुझे याद क्या नहीं है, तुझे याद क्या नहीं है, मेरे दिल का वो जमाना, वो अदब गहे मोहब्बत, वो अदब गहे मोहब्बत, वो निगह का ताजियाना, तुझे याद क्या नहीं है, नहीं इस खुली फिजा में कोई गोशे फरागत, नहीं इस खुली फिजा में कोई गोशे फरागत, ये जहां अजब जहां है, ये जहां अजब जहां है, न कफस न आशियाना, तुझे याद क्या नहीं है, मेरे हम सफीर से भी असरे बहार समझे, मेरे हम सफीर से भी असरे बहार समझे, इन्हें क्या खबर के क्या है, इन्हें क्या खबर के क्या है, ये नवाए आशिकाना, तुझे याद क्या नहीं है, मेरे खाक खून से तूने ये जहां किया है पैदा, मेरे खाक खून से तूने ये जहां किया है पैदा, सिलाए शहीद क्या है, सिलाए शहीद क्या है, तब ताबे जाविदाना, तुझे याद क्या नहीं है, तेरी बंदा परवरी से मेरे दिन गुजर रहे हैं, तेरी बंदा परवरी से मेरे दिन गुजर रहे हैं, न गिला है दोस्तों का, न गिला है दोस्तों का, न शिकायतें जमाना, तुझे याद क्या नहीं है, मेरे दिल का वो जमाना, वो अदब गहे मोहब्बत, वो अदब गहे मोहब्बत, वो निगह का ताजियाना, तुझे याद क्या नहीं है। शुक्रिया बहुत बहुत। थैंक यू सो मच अदनान फॉर गिविंग सच अ थ्रिलिंग परफॉर्मेंस। आवर नेक्स्ट पार्टिसिपेंट ऑन बोर्ड वी हैव असरा रहमान फ्रॉम अंसारी हाउस। आई रिक्वेस्ट असरा टू कम एंड गिव हर परफॉर्मेंस। सॉरी टू डिस्टर्ब यू सबक, पर आपके पास ये पुरानी लिस्ट है, हमने अपडेट करके भेजी थी, तो आप प्लीज अपडेटेड लिस्ट चेक कर लें एक बार। ये मैंने तबस्सुम मैम और ऐसा मैम को भेजी थी अपडेटेड लिस्ट।
मैं जुबेर साहब से रिक्वेस्ट करता हूँ अभी नाम अनाउंस कर दें जिसका अंसारी हाउस में लोकगीत में फरीन, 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 फरीन और अयाज हैं तो अब जो है फरीन करेंगी अभी अयाज को कुछ प्रॉब्लम आ रही है नेटवर्क इशू में बिहार में है वो तो फरीन करेंगी अभी ओके सबा प्लीज कॉल फरीन यस Miss Farheen Rahat, are you here? I request yeah. for you. Yeah, please. मेरी आवाज आ रही? You are audible. Hello. Please yeah. open your camera. On है? तो नहीं हो रहा? Camera on कीजिए फरहत, फरीन. जी मैं निकाल लिया. शो नहीं हो रहा आपको? You are not visible for him. अब हो रहा फरीन नहीं हो रहा शो नहीं हो रहा फरीन सही कैमरा ऑन करके ऑफ दोबारा करो स्टॉप वीडियो करो फिर दोबारा ऑन करो तरा? नहीं हो रहा नहीं हो रहा अयाज तुम हो यहाँ पे अयाज अयाज सर हूँ मैं आप करो फिर इनके साथ प्रॉब्लम हो रही है टेक्निकल पे टाइम वेस्ट करना बेकार है आप करो फरीन स्टार्ट वीडियो पे प्रेस करिए उसका सब सब जो बीच लिस्ट है उस पे मत जाइए स्टार्ट वीडियो को प्रेस करके देखिए प्लीज उसके दूसरे पार्टिसिपेंट जो हैं पहले उनसे करवा लीजिए अलशफा बेटा गजल के पार्टिसिपेंट को बुला लीजिए स्टार्ट वीडियो पे क्लिक करो क्लियर है सर हाँ ठीक है यास ठीक है यास अस्सलाम वालेकुम एवरीवन मेरा नाम अयाज अली है और मैं बीएड जनरल फर्स्ट ईयर का छात्र हूँ और मैं अंसारी हाउस की ओर से आप लोगों के बीच उपस्थित हुआ हूँ प्राकृतिक विभिन्नताओं से सराबोर परंपराओं उत्साहों और उल्लास की धरती राजस्थान की लोक परंपरा को जीवित कर देने वाला मारवाड़ी भाषा का एक लोकगीत आवे हिचकी लेकर मैं आप लोगों के बीच उपस्थित हुआ हूँ यह गीत हमें बताता है कि एक नई नई शादी में एक सैनिक पति अपनी पत्नी को ससुराल छोड़कर वो बॉर्डर पर चला जाता है अपनी नई नई ससुराल में वो पत्नी अपने पति को किस प्रकार से याद करती है आइए सुनते हैं साजन यू मत जाना जे तो बिछड़ा मुहे दौकी दाजी लागड़ी सिड़गत साड़ी रहे मारो बाती लो चितारे मारो साई लो चितारे बेर आवे हिचकी मारो साई लो चितारे बेर आवे हिचकी आवे हिचकी आवे हिचकी बेरन आवे हिचकी ओ बेरन आवे हिचकी ओ डोला आवे हिचकी ओ डोला
रे हिचकी मारो मारो साइलो चितारे तेरण आवे हिचकी नैना करो बाजेरो थर चिड़िया चुबिच हमार सा चिड़िया चुबिच बिचाए नैना करो बाजेरो थर चिड़िया चुबिच बिचाए हमार सा चिड़िया चुबिच बिचाए मैं थनी ढोला मना कियो मैं थनी ढोला मना कियो जेथे परदेसा मत जाए मारो बादिलो चितारे मारो साइलो चितारे बेरण आवे हिचकी मारो बादिलो चितारे मारो साइलो चितारे बेरण आवे हिचकी आवे हिचकी आवे हिचकी बेरण आवे हिचकी ओ बेरण आवे हिचकी ओ डोला आवे हिचकी ओ डोलन आवे हिचकी मारो बादिलो चितारे मारो साइलो चितारे बेरण आवे हिचकी डूंगर माथे डूंगरी मर सोनो गढ़े सुना हमर सा सोनो गढ़े सुना डूंगर माथे डूंगरी मर सोनो गढ़े सुना हमर सा सोनो गढ़े सुना बिछिया गढ़ाई दो बाजना बिछिया गढ़ाई दो बाजना मरी पायल री झनकार मारो बादलो चितारे मारो साइलो चितारे बेरण आवे हिचकी मारो बादिलो चितारे मारो साइलो चितारे बेरण आवे हिचकी आवे हिचकी आवे हिचकी बेरण आवे हिचकी ओ डोला आवे हिचकी ओ डोलन आवे हिचकी मारो बादिलो चितारे मारो साइलो चितारे बेरण आवे हिचकी बेरण आवे हिचकी बेरण आवे हिचकी बेरण आवे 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 हिचकी थैंक यू सर थैंक यू एवरीवन बहुत उम्दा अब मैं अंसारी हाउस से रिया खान को गजल के लिए दावत देती हूँ ये अपडेटेड नहीं है ये भी आपके पास अपडेटेड नहीं है मेक श्योर कि अपडेट लिस्ट ही करें यूज तो अनस और अनस है अपडेटेड लिस्ट आई टोल्ड यू ना इट्स अनस है अभी ओके अनस गजल के लिए आ जाए जी अस्सलाम वालेकुम मैं विजिबल ऑडिबल आई एम ऑडिबल जी आप ऑडिबल हैं लेकिन ये तय करिए कि आपका कैमरा भी ऑन रहे आधे में बंद मत करिए जुबैर आप अगर अपडेटेड लिस्ट जो है वो आकांक्ष अलशिफा कैमरा तो ऑन है ना अभी मैडम आई हैव गिवन ऑल द अपडेटेड लिस्ट टू तबस्सुम मैम रईसा मैम And even the... अभी फिर कर दीजिए ना अभी फिर कोई उनको कर दे जो एंकर है उनको कर दे दो ही लोग थे मैम कर दी मैंने ओके थैंक यू तो कैन आई स्टार्ट मैम अनस तुम्हारी वीडियो बंद हो गई वीडियो बंद हो गई तुम्हारी वीडियो लगता है आप इसकी अपनी स्क्रीन लॉक हटा दो फोन का स्क्रीन लॉक हटा दो अब अपने स्क्रीन अपने डिस्प्ले को थोड़ा उसका टाइम बढ़ा दीजिए डिस्प्ले का जैसे कि अगर हो रहा है कि जैसे आप स्क्रीन छोड़ रहे हो मोबाइल तो आपने सेट कर रखा होगा 15-20 सेकंड जो आयल साथ भी हो गया तो ना प्लीज आप उसे थोड़ा बढ़ा दो उसको आपका डिस्प्ले टाइम बढ़ा दो आधा घंटा कर दो उसको ठीक है ना मैं जितने भी एचआर से उनसे रिक्वेस्ट करता हूं ये इंस्ट्रक्शंस आपको पहले से दे के रखना था जो होस्ट है प्रोग्राम कंटिन्यू करना प्लीज सर मैं
दोनों। जानिब से आपकी खिदमत में इंशाल्लाह खान शाह गिलगी, जो कि पाकिस्तान के लिए बहुत ही मशहूर। तुम्हारा कैमरा ऑफ हो गया, दोबारा कैमरा ऑफ हो गया तुम्हारा कल अनस थी। आपके सब्स्टिट्यूट जो है उनसे कह दीजिए वो कर दें। सर यहाँ मेरी वीडियो मुझे वीडियो नहीं आ रही, तुम्हारी वीडियो नहीं आ रही। मैंने बोला ना वो तुम्हारी स्क्रीन, तुमने जब तक तुम टाइम नहीं बढ़ाओगे उसका बंद हो जाएगा, यहाँ मुझे मोबाइल बंद हो जाएगा, लॉग हो जाएगा। अब दिख रहा है लेकिन तुम छोड़ोगे ना तो डिस्प्ले टाइम तुम्हारा कम है जो है वो इसलिए बंद हो रहा है। मीट पर ये दिक्कत नहीं आती लेकिन वेबएक्स पे ये है कि बंद करेंगे तो बंद हो जाएगा वो। या तो उसे क्लिक रखना पड़ेगा आपको बीच बीच में, वरना तो बंद हो जाएगा विद इन, आपने 10 सेकंड 15 सेकंड ऐसे लगा रखा होगा शायद। आपका के सब्स्टिट्यूट भी होंगे ना इसके गजल के कोई, उनसे कह दीजिए अगर इनका प्रॉब्लम है तो वो कर दे, जजेस का टाइम वेस्ट हो रहा है। ना सर अगर नहीं कर मैम नेटवर्क के वैसे कुछ बच्चों के कैमरा ऑफ हो रहे हैं तो अगर वो उनकी आवाज क्लियर है तो वो कह सकते हैं मुझे लगता है। बिल्कुल, और ये बार बार इस तरह से बोलने से मेरे लगता है फ्लो ब्रेक हो रहा है तो करने दें उनको, क्योंकि मेन हमारा उनकी आवाज है। अगर किसी का इनकेस नेटवर्क के इश्यूज की वजह से वो हो रहा है कैमरा ऑफ, तो आई थिंक अगर आवाज क्लियर है तो वो गा सकते हैं, बाकी आप लोग तो बेहतर समझे। आई थिंक कंचन मैम कुछ कहना चाह रही है, कंचन मैम कुछ कहना चाह रही है लेकिन आपका माइक म्यूट है मैम। मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है। जी शान साहब, इन्होंने ड्रेस कोड का मार्क्स भी रखा है तो अगर कैमरा ऑफ होगा तो मैं देख नहीं सकूंगी, तो फिर वो ड्रेस कोड का मार्क्स कैसे दूंगी? इनिशियल जब वो स्टार्ट हो रहा तो बीच में दिख जाता है वैसे, तो हम उससे देख सकते हैं। बीच में अगर रुक रहा है तो मुझे लगता है उसको हम कंटिन्यू। हां वो ठीक है, वो ठीक है, वो कंसीडर होगा। जी हां मैम, वही उसी की मैं बात कर रहा हूं। जी थैंक यू। अरशिफा प्लीज स्टार्ट, शुरू करो फिर अनस, शुरू करो। अनस तुम हो यहाँ पर? नहीं हो अनस? ठीक है। यस सर, यस सर। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपके सामने अनस अली अंसारी हाउस की जानिब से इंशाअल्लाह खान शाह जी, जो कि पाकिस्तान के बहुत ही मशहूर शायर रहे हैं, उनकी गजल चौधरी की याद थी जा रहा हूँ। मुलायजा फरमाए। कल चौधवी की रात थी, कल चौधवी की रात थी, भर राहर चा तेरा कल चौधवी की रात थी। उसने कहा ये चांद है, उसने कहा ये चांद है, उसने कहा चेहरा तेरा चौधरी की रात थी। हम भी वहीं मौजूद थे, हम तेरी कुछ पूछा किए, हमसे कुछ पूछा किए, हम हंस दिए, हम चुप रहे, मंजूर। आवाज आ रही है क्या अंदर से?
Ma'am, we can ask him to switch off his camera and then sing. Surely the voice will come because voice is bahut crack ho rahi hai. कंचन मैम आपका माइक ऑफ है. माइक ऑफ है कंचन. बस अभी आपको आवाज आ रही है. माइक हेलो जी आ रही है. इनकी आवाज बहुत ब्रेक हो रही है. मुझे कुछ भी ठीक से गाना सुनाई नहीं दिया. क्या हो सकता है मेरा इंटरनेट खराब है या इनका किसी को नहीं सुनाई ठीक से दे रहा है. आपका अंसारी हाउस के एडवाइजर्स आपने एक सब्स्टिट्यूट भी रखा होगा ना गजल का. आप प्लीज उनको बुला लीजिए. ये कैमरा जैसे प्रेजेंटेशन हो गया ये कैमरा अगर ऑन ऑफ कर देंगे अपना आप दूसरे या तो दूसरे को बुला लीजिए ना. सब्स्टिट्यूट है आपके पास अगर इनकी आवाज नहीं आ रही तो. अगर मैडम ये लोग शायद यही हैं तो अगर ये आप कैमरा ऑफ कर दें अपने तो एक बार ट्राई कर लेते हैं. जी ऑफ करके कहिए. अनस गाओ. मैम कैमरा ऑफ करके मैं ट्राई करूं एक बार. गाओ गाओ. हाँ ट्राई करो. मैम आई एम ऑडिबल नाउ. कैमरा ऑफ कर लो अनस. जी मैम ट्राई करता हूँ मैं. जी सर जी सर. नाउ आई एम ऑडिबल सर. सर मैं शुरू करता हूँ. कल चौदहवीं की रात थी. कल चौदहवीं की रात थी. शब भर रहा चर्चा तेरा. कल चौदहवीं की रात थी. कुछ ने कहा ये चांद है. कुछ ने कहा ये चांद है. कुछ ने कहा चेहरा तेरा. कल चौदहवीं की रात थी. हम भी वहीं मौजूद थे. हम भी वहीं मौजूद थे. हमसे भी सब पूछा किए. हमसे भी सब पूछा किए. हम हंस दिए. हम चुप रहे. हम हंस दिए. हम चुप रहे. मंजूर था पर्दा तेरा. कल चौदहवीं की रात थी. कल चौदहवीं की रात थी. और ये अगला शेर. इस शहर में किस से मिले. इस शहर में किस से मिले. हमसे तो छोटी महफिले. हमसे तो छोटी महफिले. हर शख्स तेरा नाम ले. हर शख्स तेरा नाम ले. हर शख्स दीवाना तेरा. कल चौदहवीं की रात थी. कल चौदहवीं की रात थी. पूछे को तेरे छोड़ कर. पूछे को तेरे छोड़ कर. जोगी ही बन जाए मगर. पूछे को तेरे छोड़ कर.
पूछे को तेरे छोड़ कर जोगी ही बन जाए मगर, जोगी ही बन जाए मगर, जंगल तेरे पर्वत तेरे, जंगल तेरे पर्वत तेरे, बस्ती तेरी सहरा तेरा, कल चौदहवीं की रात थी, कल चौदहवीं की रात थी। और इस गजल का मकता पेश कर रहा हूं। बेदर्द सुननी हो तो चल, बेदर्द सुननी हो तो चल, कहता है क्या अच्छी गजल, कहता है क्या अच्छी गजल, आशिक तेरा रुसवा तेरा, आशिक तेरा रुसवा तेरा, शायर तेरा इंशा तेरा, कल चौदहवीं की रात थी, शब भर रहा चर्चा तेरा, कल चौदहवीं की रात थी। टाइम इज अप, प्लीज स्टॉप। Thank you so much for giving such a beautiful performance, Anasali. Now I request our next participant from Azad House, Mr. Ehsan Mirza, for Lokgeet. Hello, Ehsan. Ji, aap sabko awaaz aa rahi hai? Just a second, Ehsan. Ji. Mujhe thodi si ek baat kehni thi. कि आप लोग जब शुरू करें परफॉर्मेंस अपनी, तो अपना कैमरा ऑन रखें जो भी पार्टिसिपेंट्स हैं, लेकिन अगर दिक्कत आती है, नेटवर्क इशू है, तो थोड़ी देर ऑन रखने के बाद आप अपना कैमरा ऑफ रख सकते हैं, क्योंकि आपके जो आउटफिट हैं, जो आपका आउटलुक है, उसको एक बार जजेस देख लें, उसके बाद फिर नेटवर्क इशू को ध्यान में रखते हुए आप लोग अपना कैमरा ऑफ कर सकते हैं, और अगर किसी को कोई इशू नहीं है तो फिर आप अपना कैमरा ऑन रखें। और दूसरी चीज, प्लीज टाइम की थोड़ा सा ध्यान रखें, टाइम की रेस्पेक्ट कीजिए। हर्षदीप को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है, वो बीच में बता दे रहे हैं कि आपका टाइम अप हो गया है, तो प्लीज आप लोग उनकी बात सुन करके अपना जो प्रोग्राम है उसको उसी हिसाब से कंटिन्यू करिएगा। ओके, बेस्ट ऑफ लक एहसन जी। आवाज आ रही है अच्छी से? जी ठीक। आप सभी को मेरा प्रणाम। आज मैं डीएलएड का छात्र एहसन मिर्जा आप सभी के समक्ष एक ऐसा लोकगीत प्रस्तुत करने जा रहा हूं जो पहली बात वर्षा ऋतु में गाया जाने वाला है, दूसरी बात उत्तर प्रदेश से है, और इसकी खास बात यह है कि ये एक ऐसा लोकगीत है जो हमारे सब छोटी छोटी घटनाओं जो आसपास होती रहती हैं, इन सब के बारे में, इन सब की महत्वपूर्णता बताता है। वो ऐसी घटनाएं जो कि हम आसपास की हालचाल की जिंदगी में व्यस्त होते हुए काफी सारी घटनाओं को जो हम छोड़ देते हैं, उन सब का महत्व बताती हैं। गीत बहुत अच्छा है, सुन के आप सबको मजा आएगा। गीत का शीर्षक है बरसे सावन वाके। बरसे सावन वाके, बरसे सावन वाके, बरसे सावन वाके बैरी बदरवा, बरसे सावन वाके बैरी बदरवा, कजरवा तुल तुल जाए मोर राम, कजरवा तुल तुल जाए मोर राम, धीरे धीरे ढोले, धीरे धीरे ढोले, धीरे धीरे ढोले पवन पुरवैया, धीरे धीरे ढोले पवन पुरवैया, पिया परदेसी बहिल बरनिया, पिया परदेसी बहिल बरनिया, बरसे सावन वाके, बरसे सावन वाके, बरसे सावन वाके बैरी बदरवा, बरसे सावन वाके बैरी बदरवा, कजरवा तुले तुले जाए मोर रामा, बछड़ा के संग बिछड़ गई गईया, बछड़ा के संग बिछड़ गई गईया, बचुअन को दाना चुराए गौरैया, बचुअन को दाना चुराए गौरैया, बरसे सावन वाके, बरसे सावन वाके, हा बरसे सावन वाके बैरी बदरवा, बरसे सावन वाके बैरी बदरवा, कजरवा
तुल तुल जाए मोर राम कजरवा, तुल तुल जाए मोर रामा, अंगना में लटके चिरैया का जोड़ा, अंगना में लटके चिरैया का जोड़ा, ओहो अंगना में लटके, आहा अंगना में लटके चिरैया का जोड़ा, कगरवा डोल डोल जाए मोर राम कगरवा, डोल डोल जाए मोर रामा, बरसे सावन वाके धरी बदरवा, बरसे सावन वाके धरी बदरवा कजरवा, तुल तुल जाए मोर रामा कजरवा, तुल तुल जाए मोर रामा, मारे चकोरा हो मारे चकोरा पवन पुरवैया, मारे चकोरा पवन पुरवैया, घुंघटवा उड़ उड़ जाए मोर रामा, घुंघटवा उड़ उड़ जाए मोर रामा, बरसे सावन वाके धरी बदरवा, बरसे सावन वाके भैरी बदरवा, घुंघटवा उड़ उड़ जाए मोर रामा, घुंघटवा उड़ उड़ जाए मोर रामा, घुंघटवा उड़ उड़ जाए मोर रामा। हमारे इस गीत को सुनने के लिए आप सबका धन्यवाद। माशाल्लाह एहसन मिर्जा, अब हमारे सामने हाजिर हैं आजाद हाउस के तलबा हफीजुर रहमान। मेरी आवाज आ रही है? जी जी आ रही है। और वीडियो क्लियर है मैम? हाँ क्लियर है हफीजुर रहमान, बेस्ट ऑफ लक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हफीजुर रहमान बीएड जनरल सेक्शन ए आज़ाद हाउस से आप हजरात के सामने एक गज़ल जो शायर मशरिक अल्लामा इकबाल साहब की मजमुआ बांगे दरा से माखूज है हाजिर कर रहा हूँ। आपका कैमरा ऑफ है हफीजुर रहमान। कैमरा खोल लीजिए अपना जी रहमान। अब सर जी, तो मैं ये कह रहा था कि ये गजल बांगे दरा से माखूज है, कभी ए हकीकते मुंतजर। कभी ए हकीकते मुंतजर, नजर आ लिबास मजाज में, कभी ए हकीकत मुंतजर, नजर आ लिबास मजाज में, के हजारों सजदे तड़प रहे है मेरी जबीन नियाज में, के हजारों सजदे तड़प रहे है मेरी जबीन नियाज में, तू बचा के न रख इसे, तेरा आईना है वो आईना, तू बचा के न रख इसे, तेरा आईना है वो आईना, के शिकस्त हो तो अजीज तर है निगाहें